देखो आज सुबह सुबह कौन आया है। ये देखो सभी चिड़िया भूखी हैं। ये देखो शास्त्रों में लिखा है चिड़िया को दाना देना सबसे पुण्य का काम है। आप भी अपने घर के छत पर एक कटोरी पानी और चावल ज़रूर रखना। इनकी दुआ से घर में बरकत आती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल में जय श्री राम लिख के सब्सक्राइब कर देना।